Oh my god, Andrew, oh my god, this is giving me a little business. Oh my god, Andrew, it's too. Oh my god, this is giving me a little business. Who's ready? What are you doing here? Madam Janvi ji. आपने बोला था आज नहीं मैंने वेट हो गया Janvi madam. किसान सर रुकिएगा सर बड़े बॉय एक मिनट रुकिए एक मिनट हाँ मॉम के साथ अच्छा फोटो दे दीजिए ना सर बड़े है यार सामने एकदम सर इधर सामने देखिए मैम एक यहाँ पे यहाँ सर एक हाथ नेचुरल दे दीजिए नहीं हाँ अरे सर थैंक यू सर हैप्पी बर्थडे सर दिखाएंगे आप लोग इधर है अब आपका फेम सर वेट मीरा जी साथ में वेट सर मीरा जी नहीं दिख रहे हैं पीछे आ जाओ यहाँ पे गाड़ी सर क्या बताते नहीं यार ये गलत बात है आई मीन ये ज़रूरी है कि कोई भी इंडस्ट्री हो वैरायटी की बहुत ज़रूरत होती है ताकि हर एक इंसान को हर एक कलाकार को मौका मिले उनको अपना एक्सप्रेशन देने का एक मौका मिले प्लेटफॉर्म मिले वो ज़रूरी है हमारी इंडस्ट्री में अक्सर क्या हो जाता है कि एक ही फॉर्मूला पर जो काम होते जाता है तो वो वहाँ पे फिर क्रिएटिविटी भी लिमिट हो जाती है तो ये ट्रू है फॉर क्रिएटिविटी टू थ्राइव फॉर ओरिजिनलिटी टू थ्राइव यू हैव टू एंगेज अ लॉट मोर पीपल यू नो एंड ओनली देन कैन एन इंडस्ट्री रियली ग्रो एंड रिप्रेजेंट अ कल्चर ओके अबिट डू यू थिंक इट्स अ न्यू स्टार्ट फ्रॉम योर एंड यू नो यू स्टार्टिंग प्रेजेंटिंग द फिल्म डू यू थिंक इट्स अ न्यू स्टार्ट एंड हाउ दिस हैपेंड सॉरी डू यू थिंक इट्स अ गुड इट्स अ न्यू स्टार्ट अ न्यू जर्नी आई वुड से फॉर मी as a presenter and what is the thing which you know which keep you on hold yes I want to do this I want to be a part of it well you know the opportunity came when the OTT platforms opened up shop here you know when I was making my offbeat films back in 2007-8 with Oi Lucky Dev D Manorama the reason those films got released was because there were new cinemas coming up multiplexes were booming so suddenly there was more exhibition space and less content similarly now with of course multiplexes are physical entities so there's a limited space that they'll have you know then they stopped being built but the digital space is limitless
And that gave the opportunity, and that's why I went towards not just production and development and acting, but even presentation and trying to get a platform for the kind of movies that your regular Bollywood films, studios and producers would not pick up. The OTT platforms, your Amazon, your Netflix, these people will do that because they're looking for culture, they're looking for originality. Please continue. No, no, go on. So, you know, Secret Games have changed the entire game. It started with Inside Age, now everything's on digital platform, and it's growing rapidly. You know, it's doing a fantastic, even commercially. What's your take? Do you think it's a new start and you will be coming with a web series or something like that, apart from this? I'm open to series. I haven't really signed or looked at anything as such. Like I just said, it's the same thing. It's the more platforms are available to our artists in this country, the more originality or variety of work you will see. As long as it's limited to the four or five people that control Bollywood and insist on the formula being the only thing to make in an environment like that, these platforms will give a voice, an opportunity to people who are never given a chance unless they conform to a clique or to a formula. On a very positive note, who three, four people who control Bollywood, as you said? It's all positive. I mean, if there are five people who control the industry, there are 50 people who control the industry in Hollywood. You know, it's just that there's a lot, 50 is a bigger number than five. Okay, the last one, what's your take on the Me Too movement which is happening in the entire nation? What's your take? I think it's important for people's voices to be heard. I think people are hurting, and this is why there's a lot of venting going on, and I think it's the beginning of, it could be the beginning of change. After the purging, then we have to reflect upon now what's next. You know, how do we utilize this anger that people have and put it in the right direction? I think the main obstacle we face for our country is that the law works very slow. And I think that's why there's so much of a noise being made, because you feel like I will not be heard in court, so I will be heard in the papers. Eventually that has to change to I will be heard in the court, and then the papers can report it. That would be the ideal situation, and maybe Me Too will head us in that direction, hopefully. Well, Abhi, what next? I have a whole bunch of movies in post-production. I've gone towards the direction of making my Devdis and Oilakis and Manormas and Ek Chalises, for example of my past. So more such work will be coming out. I will talk more about them when they're up for release. But I have three in post and I'm shooting two at the moment. फॉर द ग्रेट अचीवमेंट ऑफ इंडिया, ये जो पॉलिटिक्स चल रही है कांग्रेस का, ये किस प्रकार की कांग्रेस की पॉलिटिक्स है कि अपना देश जब आगे बढ़ता है, जब वर्ल्ड बैंक, मूडीज, इस प्रकार के बड़े बड़े संस्थाएं अपने देश के कीर्तिमान को आगे बढ़ाते हैं, तो कांग्रेस पार्टी मायूस और दुखी नजर आती है। कहीं ना कहीं वो इसके ऊपर आक्षेप करती हुई दिखती है। वी कैन से कि आज का जमाना ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का है, जब कांग्रेस का जमाना बिजनेस ऑफ करप्शन ऑफ द कांग्रेस का था, ईज ऑफ डूइंग करप्शन का था। उस समय करप्शन करना बहुत आसान था, आपने देखा था 12 से 14 लाख करोड़ रुपए का करप्शन जिस प्रकार कांग्रेस ने अपने 10 साल के विगत कार्यकाल में किया था, वो हम सब जानते हैं। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस वर्सेस ईज ऑफ डूइंग करप्शन। अभी चंद दिनों पहले राहुल गांधी जी ने, परसों शायद, कहा था कि मैं कंफ्यूज्ड हूं। फ्रेंड्स, दिस इज क्लैरिटी वर्सेस कंफ्यूजन। जहां मोदी जी के पॉलिसीज की क्लैरिटी है, एक स्पष्टता है मोदी जी के नेतृत्व में, उनके मार्गदर्शन में, उनके दिग्दर्शन में एक स्पष्टता है, वहीं राहुल गांधी जी स्वघोषित कंफ्यूज्ड व्यक्तित्व है। उन्होंने कहा कि मैं कंफ्यूज्ड हूं। द कंट्री ऑलवेज नीड्स क्लैरिटी। देश को स्पष्टता चाहिए, एक स्पष्ट नेतृत्व चाहिए, देश को कंफ्यूज नेतृत्व नहीं चाहिए। ईज ऑफ बिजनेस माने ईज ऑफ गवर्नेंस। गवर्नेंस करने का तरीका उसमें कहीं ना कहीं आसानी है। जो परमिट आपको पहले बहुत दिनों में मिलती थी, वो जल्दी मिल जाती है। ईज ऑफ गवर्नेंस वर्सेज, जहां तक कांग्रेस पार्टी का सवाल है, नो ईज ऑफ महागठबंधन ऑल्सो, एन अनईज विद इन द पार्टी। उनकी तो परिस्थिति यह है कि वो महागठबंधन में भी नहीं बन पा रहा है, उसमें भी अनीज है। और मैं अभी सुन रहा था टीवी चैनलों के माध्यम से, उनके घर के अंदर ही अनीज है। मध्य प्रदेश जहां चुनाव होने वाला है, टिकट के वितरण के विषय में मीटिंग चल रही है कांग्रेस पार्टी में, सुनने में आया है घमासान हो रहा है बंद कमरे के अंदर। दिग्विजय सिंह जी और सिंधिया जी के बीच में गुत्थम गुत्थी हो रही है।
हाथापाई होने की नौबत हो गई है। राहुल गांधी जी वहां मौजूद थे और लगभग दिग्विजय सिंह और सिंधिया जी के बीच में हाथापाई हो रही है। राहुल जी देखते रहे और कल हमने देखा दिग्विजय सिंह जी ने मायूस होकर एक चिट्ठी लिखा है सोनिया जी को कि मेरी चल नहीं रही है, मेरे लोगों को टिकट नहीं दिया जा रहा है। आप देख रहे हैं किस प्रकार की अनीज ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन खुद कांग्रेस की पार्टी के अंदर है। और तो और जब राहुल जी से पूछा जाता है कि दिग्विजय जी और कमलनाथ जी मौजूद है, कौन उपयुक्त होगा लीडरशिप के लिए, तो वो दोनों को देख के कहते हैं ये सिंधिया जी तो सुंदर हैं और कमलनाथ जी अनुभवी हैं। कितने कंफ्यूज्ड हैं आप बताइए। ये सुंदरता और चर्म क्या इसके आधार पर नेतृत्व तय होता है? राहुल जी यू आर अ कंफ्यूज्ड लीडर। इंडिया नीड्स क्लैरिटी एंड द क्लैरियन कॉल ऑफ क्लैरिटी इन मेकिंग पॉलिसीज फॉर दिस ग्रेट नेशन हैज बीन गिवन बाय नन अदर देन आवर बिलव्ड प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी। देखिए बंधुओं, मैं अंत में इतना ही कहूंगा कि जहां एक इकोनॉमिस्ट प्राइम मिनिस्टर डॉक्टर मनमोहन सिंह के कार्यकाल में 132 से 142 हो गया ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, वहीं मोदी जी के कार्यकाल में विगत चार वर्षों में 65 पोजीशंस हम आगे जंप लेके गए हैं। ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। वैसे मैं थोड़ा चुटकी भी लेना चाहूंगा क्योंकि राहुल गांधी खुद अपने आप को कंफ्यूज्ड कहते हैं, तो राहुल गांधी को तो आज शायद वो पीसी की तैयारी कर रहे होंगे कि पहले तो हम 100 में थे, ये 77 हो गए हैं, तो कहीं हम मोदी जी पे अटैक ना कर दे कि हम पहले अच्छे थे अब बुरे हो गए हैं, क्योंकि उनकी सोच इसी प्रकार की है। और जहां तक सरदार मनमोहन सिंह जी की बात है, कल से व्हाट्सएप पे चल रहा है, यही होना था ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में, क्योंकि आखिर सोनिया जी ने मनमोहन जी को काम करने कहां दिया। कल से तो यह भी न्यूज चल रहा है कि सोनिया जी हैड मेड अ स्टैचू आउट ऑफ सरदार। सोनिया जी ने सरदार मनमोहन जी का तो स्टैचू बना दिया था, काम ही नहीं करने दिया था, तो खैर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स क्या होता। वी थैंक प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी फॉर द रिफॉर्म परफॉर्म ट्रांसफॉर्म एजेंडा दैट ही हैज ब्रॉट इन टू द पॉलिसी ऑफ इंडिया। वाइल वी हैव मिस्टर राहुल गांधी कंफ्यूज लीडर जो जीएसटी जैसे इतने बड़े पॉलिसी को भी गब्बर सिंह टैक्स कहते हैं। वो जो गब्बर सिंह का जमाना था वो समाप्त हो गया है। अच्छे दिन ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के माध्यम से भारत की इकोनॉमी में आए। कि जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की एक महत्वपूर्ण घोषणा कल वर्ल्ड बैंक के द्वारा हुई है, वह अपने आप में एक लैंडमार्क अचीवमेंट है मोदी गवर्नमेंट की। जैसा संबित जी ने कहा कि जब 2014 में मोदी जी की सरकार आई थी, हमारी सरकार आई थी, फ्रेजाइल 5 में हमारी देश की अर्थव्यवस्था थी और वह आज सिक्स्थ फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी के रूप में मजबूती से स्टैब्लिश हो गई है। और मैं यह बात कहना चाहता हूं, यह बहुत महत्वपूर्ण बात है कि एम्बिशियस पाथ, मोदी जी ऑलवेज टेक्स अप एम्बिशियस पाथ ब्रेकिंग टारगेट्स, ही हैज ऑलवेज सेट एम्बिशियस पाथ ब्रेकिंग टारगेट्स एंड अचीव देयर विथ। इट्स इंपॉर्टेंट, जब व्हेन आवर गवर्नमेंट केम आवर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस रैंकिंग वॉज 142, एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम मोदी जी सेड कि वी विल अचीव अ टारगेट ऑफ 50। एवरीबडी वॉज सेइंग कि इट इज नॉट अचीवेबल इन अ शॉर्ट स्पेन, बट नाउ वी हैव अचीव्ड अ टारगेट एट 77 एंड देर आर एम्पल एवेन्यूज स्टिल फॉर इंप्रूवमेंट वेयर द गवर्नमेंट इज वर्किंग एंड डेफिनेटली बाई बिफोर 2019 अवर टारगेट ऑफ अचीविंग अ रैंक ऑफ 50 विल बी अचीव्ड। And that has been done not just by managing those issues, those 10 important criteria, but there has been a very concerted effort on all the parameters which involve doing business in the country. The important thing at present which we inherited was complete policy paralysis. No decision making was taking place at the level of government, just pulls, pressures, corruption, indecision, that was harping our business environment ecosystem. That has completely changed, and this is the result. Statistics in itself are the outcomes of the effort of the government. Statistics, isolated statistics, doesn't determine the economy, but they present the outcome of the effort of the government. That's very important for all of us to know.
तधीश है।